आज मेरा राजू बेटा इस डॉल को देखकर बहुत ही खुश हो जाएगा। अरे हाँ राजू बेटा, मैं रास्ते में ही हूँ। मैं तुम्हारे डॉगी वाले डॉल को लेकर आ ही रही हूँ। अरे अरे ये क्या, मेरे बेटे का डागी वाला डॉल कहाँ गया? अरे हाँ वो जा रहा है, जल्दी से जाकर इसे पकड़ती हो। अरे बाप रे, ये तो रुक ही नहीं रहा है। लगता है इसमें असली डागी का भूत आ गया है, इसलिए ये मुझसे बचकर भाग रहा है। अरे यार मैं तो भागते भागते थक गई। अरे डॉल के बच्चे रख जा, नहीं तो मैं तुझे छोड़ूंगी नहीं। अरे यार ये तो रखने का नाम ही नहीं ले रहा है। ए ऊपर वाले कुछ कर जिससे ये रुक जाए। अरे वाह रुक गया, जल्दी से जाकर पकड़ लेती हूँ। अरे अरे ये क्या, ये लेफ्ट तो बंद हो गया। अब मैं क्या करूँ? अल्लाह